Welcome to the last and final part of Maths Chapter 1 Sets. So I'm still waiting for your homework from the previous part, but I thought that it's taking too long. So I might make the video on the last part and you can most probably finish both the homeworks together and let's get over with this chapter and move ahead with our syllabus. So there are some important results on the cardinal numbers of sets. Here where you see small n, that means cardinal number of a set. Okay, so cardinal number of union of two sets is equal to cardinal number of first set plus cardinal number of second set minus the cardinal number present in the intersection that is common to both the sets. So this is the first result for a finite set. Okay, n a union b is equal to n a plus n b minus n a intersection b. Now remember, this result is valid in both the examples where two sets are intersecting, a and b, two sets are intersecting, or where two sets are disjoint. In any of the situation, these results are valid. So you must be wondering that if the sets are disjoint, what would we put in the place of n a intersection b, because there is nothing common. A intersection b means common. There is nothing common. So n a intersection b will be zero in this case, in the disjoint set case. But in the other case where there is something in common between A and B, there is some cardinal number which exists between A and B, that is N A intersection B is a number. In that case, you put that number here in the formula in place of N A intersection B and solve it to get the answer, that is cardinal number of A union B. So they have explained the same situation of disjoint set in the second formula. NA union B is simply NA plus NB. Cardinal number of in the union of two sets is equal to cardinal number in set A plus cardinal number in set B. There is no need to write minus cardinal number in A intersection B, because A intersection B is a null set, so cardinal number will be zero. Right, so that's the first and second formula. So in the context of first and second formula, they've made third and fourth formula where n a is equal to n a minus b plus n a intersection b. Okay, so if you have difference of two sets and if you have the intersection of two sets, if you add the difference and intersection of two sets, you get your original set. For example, suppose let me write it this way. I will show you both the sets over here. Okay, so what is A minus B? Suppose this is A and this is B. So A minus B is this part. Okay, in this A minus B, if I add this intersection wala part, this part, what will I get? The whole shaded region, that is nothing but set A over here, right? Or you can rewrite it as, see, you can shuffle and rewrite it as this. N A minus B is N A minus N A intersection B, which is very well true. The same goes for set B. N B is equal to N B minus A plus N A intersection B, or N B minus A is equal to N B minus N A intersection B. So these are very valid identities where you have to solve the questions based on cardinal numbers. Okay, N A triangle B. What is triangle? This is symmetrical difference. Okay, the symmetrical difference between A and B, that is number of elements which belong exactly to exactly one of A or B, that is N A minus B union N B minus A.
this that is everything except the common part, the intersection part. So if I want to represent it on a Venn diagram, it will look like this. So everything except the common part is part of the symmetrical difference between two sets, that is N A minus B union B minus A, which can be written as N A minus B plus N B minus A. Okay, we know the formula of N A minus B over here. Let's see. Yes, that is N A minus N A intersection B. And we also know the formula of N B minus A over here. So if we put those values and solve, we get N A plus N B but minus 2 times N A intersection B. So what you do is you simply add both these circles. And since you have added both the circles, the middle part has been counted twice, right? So you remove or you subtract twice that middle part, the common part. So you get the symmetrical difference between two sets, right? Very interesting formula. So you can remember this last formula to find the symmetrical difference. That is the number of elements present in the symmetrical difference. So these all formulae which we are seeing over here are related with the cardinal numbers. Remember that. Okay. Next is, okay, number of A intersection B complementary. A intersection B complementary. Okay. Now if you see, there are two sets. Okay. Try to understand everything with respect to the Venn diagram. It will be easier for you to get. This is A. This is B. Okay, we have to find something common, which is common between the whole set A and B complement. Now, what is B complement? B complement is B complement or B dash is equal to universal set minus B. Universal set minus B. Universal set minus B is everything except the set B. Everything except the set B. Okay, even this part, yeah, not the middle part, because that belongs to B. So how they have represented that? They have written it simply as NA minus NA intersection B. Okay, that is interesting. So what they have done is they have wrote it as, like, if you would ask me how to write this, I would. They have not taken the universal part. So if you would ask me, how would I simplify this? I will write it as NA minus N A intersection B, they are saying, right? So, hey, the whole thing I can write like this. There is no need of writing all this. The whole thing can be written as N A minus B simply. Yeah, you take out B from A, you subtract all the cardinal numbers of B from the cardinal numbers of A, and whatever you get is A minus B, which is N A minus N A intersection B. So actually we have got a simple connection. You see, N A intersection B complement is nothing but N A minus B. N B intersection A complement is nothing but, can you now tell me what is it? N B minus A, of course. Simple relation, right? Okay. N A union B can be written as N A intersection B complement plus N A and B complementary A intersection plus N A, not complementary, that is intersection. N A intersection B complement plus N B intersection A complement plus N A intersection B. So basically what they are asking you to do is add number of cardinal elements present in A minus B plus number of cardinal elements present in B minus A plus number of cardinal elements present in intersection, right? So if you want to visualize this, it will look like this. Okay.
A minus B will be here. B minus A will be over here. And A intersection B will be over here, this one. Right? So what will it give you? A union B. Right? So this can be a simpler version, or this one, whatever they have said. Right? See, they have written the simpler version here also. Okay. So that was the seventh formula. Sixth, seventh and eighth formula. I'm sorry. The ninth formula. What is the ninth formula? N A complementary union B complementary. A complement union B complement. Okay. So something which does not belong to A and which does not belong to B. If you union them, what should you get? So they are writing it as N A intersection B complement. That is universal set, cardinal number of universal set minus cardinal number of A intersection B. So everything which is common to A and B, if you subtract it from the universal set, you get number of A complement union B complement. Okay, so that's interesting, right? It is very difficult to show this ninth one with the help of Venn diagram, but when we are going to use numericals based on the cardinal number topic, this identity might be useful. Okay, there is one more. Number of A complement intersection B complement. What is common in A complement and B complement? So they have written it as number of A union B complement. Whatever is there in A union B complement must be there in A complement intersection B complement. That is number of universal set, number of elements in universal set minus number of elements in A union B. Okay, so please remember these two are confusing and similar looking identities which cannot be visualized with the help of Venn diagram easily. They can be, but not easily. Okay, 11th identity. This looks like a big one, but it's easy. Number of A union B union C. So first, what you do is, I'm just going to use highlighter. You just add N A, N B and N C. Number of cardinal elements in A, and B, A, B and C, you add them. From that, you subtract individually the common elements from A, B, B, C and A, C. And to which you individually add the number of common elements in all the three sets A, B and C. Then you will find the number of total number of elements in the union of A, B and C. And this one has another formula also. So the another formula says that number of elements present in A intersection B complement intersection C complement. So what is common between A, B complement, C complement, A complement, B and C complement, A complement, B complement and C, A, B and C complement, B, C and A complement, and you go on adding all these complements taken two at a time, taken one at a time, and just the intersection between these three sets A, B and C. If you add all of them, you get A union B union C. So this, I think, is an extension of the eighth identity which we saw here. That's what we did in the eighth identity, you remember. So I think that the first one which we saw is much more useful than the second one. So remember that. Okay, so that was a little commentary on your important results based on cardinal numbers. And I think we are ready to move with solved examples. Let's see how the examples are to be solved. I again want to remind you that your previous parts homework is remaining. None of you has submitted. So I don't know, have you found this part a little boring, little lengthy, but anyhow, you have to do the homework. If you have doubts, you please tell me. I will make another video for solving your doubts, but please don't skip any homework. We are soon going to move on assignments shared via app and website. That's why we got you logged in onto our app and website. So your assignments will be shared to you through the app or the website, and you will have a deadline to finish those assignments so that you finish it and submit it in time. And we would love to keep you busy
because you know, we would love to track your work and your performance through the app, and that's the right way of doing it, and that's how we are going to you know, proceed further. So make sure that you do your work in time so that you are not overloaded, or you are not you know, wasting your time, or you're not mismanaging with your time. Okay, let's start with frequently asked questions. Number one, A and D are two sets containing respectively M1 and M2 elements. Okay, so they are saying that N, I'm sorry about that highlighter. All right, so let's write NA, number of elements present in set A is equal to M1, NB, number of elements present in set B is equal to M2. Okay, if X is smaller than equal to, okay, what they are saying is X is smaller than equal to number of elements present in A union B, okay, and that is smaller than equal to Y, you have to find the values of X and Y. What will be X and Y? So now they have given some information regarding A and B. They have not told us whether these two sets are having something in common. Are they joint set or disjoint set? They have not given any information. They've just given a rough idea about the range of where A union B, the cardinal number of A union B lies. It lies between X and Y, and they've asked us to find X and Y. Let's think about this, how to do this. Okay, so we know one thing, that number of elements in A union B is equal to number of elements in A plus number of elements in B minus number of elements in A intersection B. That is, number of elements in A union B is equal to M1 plus M2 minus number of elements in A intersection B. Okay, so here one important relationship between M1, M2 and A union B is in front of us, right? So this means that number of elements in A union B is smaller than equal to M1 plus M2, क्योंकि M1 plus M2 में से कुछ माइनस करेंगे तब जाके वो A union B से इक्वल होता है, तब जाके A union B उससे इक्वल होता है। मतलब M1 और M2 अकेला तो A union B से बड़ा है। अगर A intersection B 0 भी है तो M1 और M2 A union B से इक्वल होगा। So M1 plus M2 will be greater than or equal to A union B. So that's one relationship which we have got. So Y का वैल्यू क्या हो सकता है, ये हमें पता चल गया। Therefore Y is equal to M1 plus M2. Y का वैल्यू हमें पता चल गया, अभी X के बारे में सोचते हैं। ओके, सो देखो, A is a subset of A union B, correct? Similarly, B is a subset of A union B. A और B दोनों A union B के subset है। So what can you tell about cardinal number of A? Cardinal number of A will be smaller than equal to A union B. Cardinal number of A union B, and cardinal number of B will be smaller than equal to cardinal number of A union B. इसका मतलब ये है, cardinal number of A is M1. M1 will be smaller than cardinal number of A union B, and M2 will be smaller than cardinal number of A union B. दोनों अलग अलग individually they will be smaller than cardinal number of A union B. इसका मतलब है कि अगर हम लोग x को एक सेट मान ले जिसमें m1 और m2 एलिमेंट्स हैं, तो ये जो सेट है, ये सेट इज ओवरऑल, यू कैन से एट द लार्ज, इट इज स्मॉलर देन कार्डिनल नंबर ऑफ ए यूनियन बी।
क्योंकि इस सेट में से कोई भी एक एलिमेंट ले लो, वो ए यूनियन बी से छोटा ही है, कार्डिनल नंबर ऑफ ए यूनियन बी से छोटा ही है, मतलब एक्स को हमने क्या बना दिया, सेट बना दिया। ठीक है, तो एक्स क्या है, एक्स इज द सेट ऑफ एम वन एंड एम टू, एंड वाई क्या है, वाई इज द सम ऑफ एम वन एंड एम टू। एक्स को सेट ले सकते हैं, ऐसी कोई जरूरी नहीं है कि एक्स नंबर ही होना चाहिए। हमने सेट क्यों लिया है, क्योंकि सेट में से किसी भी एक एलिमेंट को अगर तुम लोगे, वो एक एलिमेंट ए यूनियन बी के कार्डिनल नंबर से छोटा है। ठीक है, उसका जस्टिफिकेशन मैंने लिखा है यहाँ पे। ठीक है, सो ये मेरा तरीका है जिससे मैंने तुम्हें समझाया है। द वे दे हैव रिटन इट इज ऑल्सो टू बी चेक्ड ओवर हियर। लेट्स सी, ये उनका तरीका है लिखने का। ठीक है, तो उन्होंने एन कार्डिनल नंबर ऑफ ए यूनियन बी इज ग्रेटर देन मैक्स, और सेट में लिखा है एन ए एन बी, दैट इज एम वन एम टू। मैक्स का मतलब मैक्सिमम वन आउट ऑफ दीज टू, मैक्सिमम वन आउट ऑफ दीज टू। मैक्स नहीं भी लिखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो तुम्हें एक्स और वाई की वैल्यू वो लोग ने लिखी है यहाँ पे देख के। ठीक है, सो दैट इज हाउ दे हैव सॉल्व, दिस इज माई मेथड। दोनों में से कोई भी एक वैलिड है, तुमको जो समझ में आता है तुम लिख सकते हो। लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, लेट ए एंड बी बी टू सेट्स कंटेनिंग थ्री एंड सिक्स एलिमेंट्स रिस्पेक्टिवली। चलो, एन ए इज इक्वल टू थ्री एंड एन बी इज इक्वल टू सिक्स। फाइंड द मैक्सिमम एंड मिनिमम नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए यूनियन बी। तो तुम्हें ढूंढना है नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए यूनियन बी, बट कैसे ढूंढना है, मैक्सिमम, और कैसे ढूंढना है, मिनिमम। ठीक है, अब देखो, ए यूनियन बी मैक्सिमम कब होगा? ए यूनियन बी मैक्सिमम तब होगा जब इनके बीच में कॉमन कोई भी एलिमेंट्स नहीं। ठीक है, ए यूनियन बी का फॉर्मूला क्या है, नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ बी प्लस सॉरी माइनस माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। अगर मैं ये नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी को मैं जीरो कर दूं, मतलब कुछ भी कॉमन नहीं है, तो एन एन ए और एन बी में से कुछ भी माइनस नहीं होगा, मतलब एन ए यूनियन बी मैक्सिमम होगा। सो इफ एन ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू जीरो, इफ एन ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू जीरो, एन ए यूनियन बी इज इक्वल टू मैक्सिमम। ठीक है, देयरफॉर एन ए यूनियन बी बिकम्स, इन दिस केस इट बिकम्स 3 प्लस 6, विच इज 9। ये है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन ए यूनियन बी। अच्छा, ये मिनिमम कब होगा? मिनिमम तब होगा, ये केस वन हो गया अपना, जब मैक्सिमम होगा। ठीक है, केस टू में मिनिमम की बात करते हैं। मिनिमम तब होगा जब बी सेट बी सेट बी सॉरी कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। ओके, सेट बी हम लोग लिखेंगे। ओके, सेट बी, ओके, सेट बी विल बी सबसेट ऑफ सेट ए। सेट बी सब सेट ए का सबसेट हो गया, सेट बी इज अ सबसेट ऑफ सेट ए। अगर बी ए का सबसेट है तो बी ए के अंदर आता है। ठीक है, तो अब बी और ए में कॉमन क्या हो गया? अगर बी ए का सबसेट है तो बी ए का हिस्सा हो गया, तो बी और ए में कॉमन क्या हो गया? नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी कितना हो जाएगा? अब बी में 6 एलिमेंट है, वो 6 के 6 सेट ए के भी एलिमेंट्स है, क्योंकि बी सेट ए का सबसेट है, तो इंटरसेक्शन बी, ए इंटरसेक्शन बी हो गया 6। अगर बी ए और बी का इंटरसेक्शन 6 है, ए इंटरसेक्शन बी 6 है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, देयरफॉर एन ए यूनियन बी इज इक्वल टू एन ए प्लस एन बी
माइनस एन ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। तो एन ए कितना है, 3 प्लस 6 माइनस 6 दैट इज 3। तो ये है क्या मिनिमम वैल्यू, ये मैक्सिमम वैल्यू और ये मिनिमम वैल्यू। सो ए यूनियन बी की मैक्सिमम वैल्यू तब होगी जब वो डिसजॉइंट सेट होंगे, और ए इंटरसेक्शन बी, सॉरी ए यूनियन बी की मिनिमम वैल्यू तब होगी जब ए इंटरसेक्शन बी दोनों सेट में से बड़ा सेट होगा। इसका मतलब है एन ए और एन बी, मतलब ए और बी में से बड़ा सेट कौन सा है जिसमें ज़्यादा कार्डिनल एलिमेंट्स है, वो बड़ा सेट वो छोटे सेट का सबसेट होना चाहिए, तब जाके ए यूनियन बी की वैल्यू सबसे कम आएगी मिनिमम। सो लेट्स सी इफ द आंसर इज 9 एंड 3, 9 एंड, अच्छा 9 एंड 6 लिया है ये लोगों ने। व्हेन ए इन इंटरसेक्शन बी इज मैक्सिमम, हियर एन ए इंटरसेक्शन बी इज 3, बट दैट्स नॉट, आई डोंट एग्री विद दिस, आई डोंट एग्री विद दिस थिंग, बिकॉज ऐसा भी तो हो सकता है कि ये एक सेट है ए और ये एक सेट है बी, ठीक है, इसमें 3 एलिमेंट है और इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 एलिमेंट्स है, और अगर ऐसा हुआ कि ए बड़ा सेट है और बी छोटा सेट है, ठीक है, हाँ, लेकिन ये हो नहीं सकता, क्योंकि अगर ऐसा होता, अगर ऐसा होता कि बी में 6 एलिमेंट है और ए में 3 एलिमेंट है, तो ए के टोटल एलिमेंट 9 होने चाहिए थे, जो पॉसिबल नहीं है, जो हमें क्वेश्चन में नहीं दिया है। क्वेश्चन में हमें ए के 3 एलिमेंट ही दिए हैं और बी में 6 एलिमेंट है, हाँ, लेकिन ये भी तो पॉसिबल नहीं है कि बी में, अगर बी ए का, सॉरी ए बी का सबसेट है, अगर ए बी का सबसेट है, मतलब यहाँ पे बी है और यहाँ पे ए है, ए में 3 एलिमेंट है और बी में कितने हैं, 6, तो बी में टोटल 9 एलिमेंट्स हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे तो 6 दिया है। सो आई डोंट एग्री विद दिस आंसर, मेरा जो आंसर है वो परफेक्ट है, आई डोंट एग्री विद दिस आंसर के ए इंटरसेक्शन बी को वो लोग ने 3 ही क्यों लिया है, ये तो 6 भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट्स अपने, सॉरी, 3 हो जाएंगे, ठीक है। सो माई मेथड सीम्स टू बी मोर लॉजिकल, बिकॉज अकॉर्डिंग टू देम एंड मी, जो ए और बी में जितने एलिमेंट्स हैं वो कुछ मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सो ए इंटरसेक्शन बी मैक्सिमम लेना अगर है अपने को, तो उसको 3 की जगह 6 भी तो ले सकते हैं, वाई नॉट, ठीक है। एंड देन ए यूनियन बी आएगा मिनिमम नंबर 3, ठीक है। सो दैट्स माई स्टाइल ऑफ सॉल्विंग इट, समटाइम्स डजंट एग्री विद द टेक्स्ट बुक मेथड, बट दैट्स ओके, दैट्स हाउ वी आर लर्निंग। ओके, टू फाइनाइट सेट्स, देखो यहाँ पे इफ यू माइट हैव दिस क्वेश्चन के हाउ आई एम कॉन्ट्राडिक्टिंग विद द टेक्स्ट बुक, यू हैव ऑल द राइट्स ऑफ कॉन्ट्राडिक्टिंग विद द टेक्स्ट बुक, ठीक है। अगर मेरी गलती है तो मैं सीखूंगा इससे, ये मुझे एटीट्यूड मैथ्स में रखना पड़ेगा, लेकिन अगर मुझे लगता है कि मैं सही हूं तो आई हैव टू फाइट फॉर इट, क्योंकि यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि बहुत सारे टेक्स्ट बुक्स है, बहुत सारे रेफरेंस बुक्स है, बहुत सारे ऑथर्स है, एंड दे ऑल हैव डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ इंटरप्रेटिंग थिंग्स, और बहुत बार ऐसा देखा गया है कि दे ऑल हैव डिफरेंट आंसर्स विच डू नॉट मैच विद ईच अदर, बट सम हाउ दे ऑल जस्टिफाई देयर मेथड्स। सो यू हैव राइट टू जस्टिफाई योर मेथड, इफ यू डोंट want to grow or evolve and just want to stick to the right answer, there is, please remember that in many cases there is not one right answer. Right answer always evolves because the method and the understanding is also evolving. So according to the questions, क्योंकि question इतने सारे बन रहे हैं नए नए, तो सबके अपने point of view एक question को लेके, तो question बनाने वाला भी कभी कभी right answer नहीं दे पाता, वो दूसरे लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू से समझ के उसको राइट इंटरप्रेट करके अपना आंसर देते हैं, एंड उसमें भी बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्शंस होते हैं, तो कॉन्ट्राडिक्शंस तो रहेंगे, कॉन्ट्राडिक्शंस रहेंगे ही, ये कोई ऐसा नहीं है कि ये फाइनल, कोई भी क्वेश्चन जो तुम देख रहे हो
ये पिछले 10 सालों से चला आ रहा है, ऐसे बहुत कम क्वेश्चंस हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस पिछले 2-3 साल में बने हैं और वो टेक्स्ट बुक का हिस्सा बने हैं। मैं जो टेक्स्ट बुक यूज़ कर रहा हूँ अभी, दैट इज़ फ्रॉम ABC पब्लिकेशन, इट्स अ वेरी नाइस टेक्स्ट बुक, बहुत अच्छे से बनाई है और लेटेस्ट उसका एडिशन है। तो लेटेस्ट एडिशन में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, बहुत सारे नए क्वेश्चन ऐड होते हैं, तो उनके आंसर्स जो है उसमें कुछ ना कुछ हम लोग वी कैन यू नो यूज़ आवर ओन मेथड्स एंड मे बी समटाइम्स देन आर आंसर्स विल नॉट मैच विद द एक्यूरेट आंसर विच इज़ गिवन इन द टेक्स्ट बुक, बट दैट्स ओके अंटिल अनलेस वी कैन वी आर एबल टू जस्टिफाई लाइक आई डिड इन द प्रीवियस क्वेश्चन। सो लेट्स मूव टू द थर्ड क्वेश्चन। टू फाइनाइट सेट्स हैव एम एंड एन एलिमेंट्स, ओके लेट्स सेट ए हैव एम एलिमेंट्स एंड सेट बी हैज एन एलिमेंट्स। द टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स ऑफ द फर्स्ट सेट इज 56 मोर देन द टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स ऑफ द सेकेंड सेट। ओके सो वॉट डू यू मीन बाय द टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स? टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स मीन्स द कार्डिनल नंबर ऑफ द पावर सेट ऑफ सेट ए। यू नो वॉट इज द पावर सेट ऑफ सेट ए? दैट इज द सेट कंटेनिंग ऑल द सबसेट्स ऑफ सेट ए। ठीक है, तो सेट ए के जितने भी सबसेट है अगर उसका एक सेट बनाए तो पावर सेट बनता है, और उसमें कितने कार्डिनल एलिमेंट्स है और सेट बी के पावर सेट में कितने कार्डिनल एलिमेंट्स है उसका रिलेशन दिया है। द टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स ऑफ फर्स्ट सेट इज 56 मोर देन, 56 मोर देन द टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स ऑफ सेट बी। 56, फाइंड द वैल्यूज ऑफ एम एंड एन। ओके कैसे पता चलेगा ये? सबसे पहले तो तुम्हें रिलेशनशिप याद होना चाहिए कि एक सेट में कितने कार्डिनल नंबर्स, कितने पावर सेट्स बन सकते हैं, मतलब कितने पावर सेट्स में कितने कार्डिनल एलिमेंट्स होते हैं, एक सेट के कितने सबसेट होते हैं, ये तुम्हें याद करना पड़ेगा। सो द नंबर ऑफ सबसेट्स प्रेजेंट इन सेट ए एंड सेट बी, इन एनी सेट एक्चुअली, सपोज अ सेट हैज x elements, therefore x elements, therefore it will have 2 raised to x subsets। ये relationship, अगर एक set में x elements है तो उसके 2 raised to x subsets होंगे, तो अगर set में m elements है तो उसके सबसेट कितने होंगे? 2 raised to m। तो नंबर ऑफ पावर सेट ऑफ m सेट a कितना हो गया? 2 raised to m माइनस 2 raised to n इज इक्वल टू 56। ठीक है, अब इसको ट्राई करते हैं सॉल्व करने का। अभी 56 क्या है, पहले 56 को समझते हैं। सो अगर 56 के प्राइम फैक्टर्स हमने निकाले तो हमें क्या मिलता है? फिफ्टी सिक्स का प्राइम फैक्टर्स हमें देता है 2 raised to 3 मल्टीप्लाइड बाय 7। अच्छा, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, 2 raised to 3 मल्टीप्लाइड बाय 8 माइनस 1? क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, 2 raised to 3 मल्टीप्लाइड बाय 2 raised to 3 माइनस 1? बिल्कुल लिख सकता हूँ। ठीक है, सो इसको अगर सिंप्लीफाई करें तो हमें ऐसा कुछ मिलेगा, 2 raised to 3 plus 3 माइनस 2 raised to 3, दैट इज 2 raised to 6 माइनस 2 raised to 3। अच्छा, ये किससे इक्वल है? 2 raised to m माइनस 2 raised to n से, राइट? दैट्स व्हाट वी हैड ऑल अलोंग ऑन द लेफ्ट हैंड साइड। सो m किससे इक्वल आया, देखो यहाँ पे 6 है, और n किससे इक्वल आया, 3 से। हो गया काम खत्म। सो m की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? 6, और n की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? 3। दैट इज हाउ आई हैव सॉल्व इट। ठीक है, ये इजी तरीका है इसको करने का, इसको सॉल्व करने का। तो मैंने 56 के पहले प्राइम फैक्टर्स निकाले और 7 को मैंने स्प्लिट किया 8 माइनस 1 में, और मुझे एक रिलेशनशिप दिखा यहाँ पे 8 को 2 raised to 3 दिख के, और फिर मैंने 2 raised to 3 को अंदर मल्टीप्लाई किया तो मुझे दोनों पावर मिल गए, और लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में मुझे कॉमन बेसिस दिखा, माइनस का साइन दिखा, तो पावर को मैंने इक्वेट कर दिया, तो सीधा सीधा मुझे
एम और एन का वैल्यू 6 और 3 आ गया। ये मेरा तरीका है। लेट्स सी द आंसर। आंसर इज 6 एंड 3। उनका तरीका थोड़ा अलग है, उन्होंने एन कॉमन निकाला है यहाँ पे, विच कैन बी अ लिटिल कंफ्यूजिंग। ठीक है, तो बेटर है मेरा तरीका करो, इजी है, ज्यादा इजीली तुम्हारा आंसर आ जाए। लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हॉट्स का क्वेश्चन है। सपोज A1, A2, A3, A3 टिल A30 आर 30 सेट्स ईच विथ 5 एलिमेंट्स एंड B1, B2, BN आर N सेट्स विथ, अच्छा N सेट्स है, पता नहीं कितने सेट्स है, विथ 3 एलिमेंट्स ईच। लेट यूनियन, ओके इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है, इसका मतलब है अगर सारे सेट A1, A2, A3 से A30 तक को सबको यूनियन कर दूं और सारे सेट्स B को अप टू N सेट्स यूनियन कर दूं तो मुझे S मिलता है। S, अब S क्या है? S क्या है ये याद रखो, अगर मैं यूनियन करता हूं सब में 5 एलिमेंट है A वाले में और B वाले में सब में 3 एलिमेंट्स है और ये सारे एलिमेंट में कुछ कॉमन है या नहीं कुछ पता नहीं है। S क्या है? एक सेट है, ये भी मुझे नहीं पता, ये कार्डिनल नंबर है, ये भी स्पेसिफाई नहीं किया है। अज्यूम दैट ईच एलिमेंट ऑफ S बिलोंग्स टू एग्जैक्टली टेंस ऑफ A's एंड एग्जैक्टली नाइन्स ऑफ B's, फाइंड N। ओके दैट्स रियली कंफ्यूजिंग। तो यहाँ पे लोग क्या बोलना चाह रहे हैं? अज्यूम दैट ईच एलिमेंट ऑफ S, मतलब S एक सेट है, ठीक है, ये जो यूनियन करके हमें मिल रहा है A1, A2, A3, A4 से A30 तक के यूनियन करके एक बड़ा सेट बनेगा, 30 सेट का यूनियन, और वही इक्वल होगा N सेट्स के यूनियन से, B1, B2, B3 अप टू BN, N सेट के यूनियन से वो एक सेम सेट मिलेगा, ठीक है, और वो सेट S से इक्वल होगा, ठीक है, और ईच एलिमेंट ऑफ सेट S belongs to exactly ten of A's. Ten of A's मतलब क्या है, पहले तो इसको समझते हैं। Ten of A's का मतलब हो सकता है कि exactly ten of A's का मतलब हो सकता है कि set S में जितने भी elements हैं वो set A1, A2, A3 से लेके A30 तक के 10 sets में वो same elements हैं और 9 सेट्स में वो सेम एलिमेंट से सेट बी के। फाइंड द वैल्यू ऑफ एन, मतलब बी के टोटल कितने सेट्स हैं ये ढूंढने बोला है। ये तो सोचने वाली बात है यार। ओके देखो कुछ चीजें हमको यहां से समझ में आती है कि ए वाली जो सीरीज है उसमें सब में 5 एलिमेंट, ठीक है, और टोटल कितने सेट्स है? 30 सेट्स है। So there are 30 sets of series A and each set has got 5 elements. So total number of elements in series A, that is N A I. I क्यों यहाँ पे वो लोग ने I लिखा है? इसके लिए I का नंबर, I है सेट ए का नंबर, मतलब आई की वैल्यू 1 हो सकती है, 30 हो सकती है, 1 से लेके 30 कोई भी हो सकती है, तो कितना हो जाएगा 5 × 30 कितना हो गया 150, मतलब टोटल सीरीज ए में 150 एलिमेंट्स है और वो लोग ने बोला है कि सेट एस में जितने भी एलिमेंट्स है सेट एस में वो एग्जैक्टली 10 ऑफ एज, 10 ऑफ एज में मतलब 1/10 ऑफ ए में बिलोंग करते हैं। ओके सो देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन सेट एस इज इक्वल टू 150/10, सही है ना, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स का 10th पार्ट, क्योंकि टोटल सेट्स कितने हैं ए सीरीज में 30 और उसमें से 10 सेट्स में वही एलिमेंट्स है जो एस में है, मतलब वी नो दैट कितने एलिमेंट्स हो गए 10 सेट्स में, 10 × 10s ऑफ A's, राइट, एक A के एक सेट A में देर आर 5 एलिमेंट्स,
and each element of S belongs to exactly 10 of A's. 10 of A's. So I think yes, there are 150 elements in total. So set S has 10 of 150 elements total in all of set A's, full series. उसमें से 10th part set S में है, that is 15. मतलब set S में 15 होने चाहिए. ठीक है, तो मेरे को बताओ फिर set B J क्या है. J क्योंकि यहाँ पे J लिखा है, ठीक है, वो हो जाएगा उसमें हर एक में 3 elements है और set set B total कितने N, मतलब 3N elements हो जाएंगे. ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला है कि set S, each element of set S belongs to exactly 9 of B's. मतलब क्या है, मतलब number of element in set S is equal to 3N by 9, that is N by 3. मतलब total number of elements in set S 15 है और N by 3 है. So 15 is equal to N by 3, मतलब N is equal to 45. मतलब total elements in set S 45 होने चाहिए. नहीं, I'm sorry, total elements in set S नहीं, total B के जो series है उसमें 45 sets होने चाहिए. Let's check if our answer is correct. Yes, it is correct. उनका तरीका थोड़ा अलग है. But if you see what they have done, this is what they have done. 1/10 of the total elements of set A, 15, and 1/9 of total element of set B, n by 3. दोनों को equate करके 45. हमने भी वही किया है. लिखने का तरीका थोड़ा अलग. तो उनका लिखने का तरीका भी थोड़ा देख लेना. ये जो सिंबल है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. इसका मतलब है समेशन. समेशन ऑफ ऑल द एलिमेंट्स प्रेजेंट इन द सीरीज फ्रॉम 1 till 30. 1 नीचे लिखा है यहाँ पे और यहाँ पे 30 लिखा है. सबको ऐड करते जाओ तो तुम्हें कितना मिलेगा, तुम्हें मिलेगा 150. और उसका 1/10 लेना है क्योंकि वो क्वेश्चन में बोला है. राइट, लेट्स मूव अहेड. ओके, देयर आर सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हियर. अच्छा, इफ ए बी एंड सी आर 3 नॉन एम्प्टी फाइनाइट सेट सच एज सेट नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए बी सी इंडिविजुअली आर गिवन. A intersection B is given, B intersection C is given, C intersection A is given, and तीनों में भी कुछ common है और universal set भी दिया है, तो तुम्हें ये सारी चीजें निकालनी है. अब ये मुझे लगता है कि अगर Venn diagram से करें तो बहुत बेहतर रहेगा, बहुत easy हो जाएगा हमारे लिए. Let's draw some shapes. अब मैं ये क्यों कर रहा हूं मैं तुम्हें बताता हूं, जस्ट मोमेंट. ओके, कूल, यही हमें चाहिए था. ठीक है, तो ये मिल गया. अब ये मैंने क्या बनाया यहाँ पे, जरा ध्यान से देखना. तो मैंने यहाँ पे 3 सेट बनाए जिसमें आपस में कुछ ना कुछ कॉमन है. मतलब ये नॉन एम्प्टी फाइनाइट एंड जॉइंट सेट्स है. तो ये सेट ए हो गया, ये सेट बी हो गया, और ये सेट सी हो गया, और ये यूनिवर्सल सेट हो गया. ठीक है, अब नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए 19 है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट बी 15 है. अच्छा, ए में 19 है, मतलब वो कुछ हिस्सा यहाँ पे कॉमन ए और बी में भी रहेगा, ए और सी में भी कुछ रहेगा, और ए बी और सी में भी कुछ कॉमन रहेगा. तो 19 ये सब में आता है. ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हर एक सेक्शन को ना एक इंग्लिश अल्फाबेट से हम लोग डिनोट करेंगे. ठीक है, तो ये ए है, ये बी है, ये सी है, फिर यहाँ पे नीचे चले जाते हैं, ये डी है, फिर ये ई है, स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी स्मॉल डी स्मॉल ई
स्मॉल एफ, ठीक है, एंड स्मॉल जी, और ये बाहर हम लोग एच भी लिख सकते हैं यहाँ पे, ये नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, ठीक है। तो ये सारे नंबर ऑफ एलिमेंट्स मैंने लिख दिए। अच्छा, अब तुम्हें क्या क्या दिया है उसको तुम्हें नोट डाउन करना है, बहुत ध्यान से करना ये, ठीक है। नंबर ऑफ ए दिया है, नंबर ऑफ ए। अब नंबर ऑफ ए क्या हो जाएगा, ए बी जी और एफ, ये एक्चुअली एफ, ये सारे सही है, सही है, सही है। तुम्हें पता है ए क्या है, ए सिर्फ इस हिस्से को हमने नाम दिया। एक मिनट मैं बता देता हूँ यहाँ पे, ये जो हिस्सा है ना उसको मैं कलर इसलिए कर रहा हूँ ताकि तुम्हारा दिमाग में घुस जाए, ये वाला हिस्सा, ये वाला, ये वाला, सिर्फ इतना, सिर्फ इतना। अभी कलर समझ में आ रहा है तुमको, सिर्फ इतना हिस्सा ए। अच्छा, दूसरा हाईलाइट कर देते हैं यार, तो इजी होगा ये, मेरे पास इतने सारे कलर है क्यों ना यूज करें इसको। सिर्फ इतना हिस्सा ये बी है, सिर्फ इतना हिस्सा, ठीक है। तीसरा कलर लेते हैं, सिर्फ ये वाला हिस्सा सी है, सॉरी। ऑलराइट, पेंटिंग कर रहा हूं तो गाना भी निकल रहा है अंदर से। ओके, अच्छा अभी तुम्हें समझ में आ रहा है ना कि कौन सा हिस्सा ए है, कौन सा बी है, कौन सा, यार कलर कर लेने दो यार मेरे को, एक मिनट मैं पॉज करके कलर करके फिर से प्ले कर। ऑलराइट, कलर हो चुका है। सो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए कैसे लिखेंगे अभी, देखो इसमें ए प्लस बी प्लस एफ प्लस जी, ए प्लस बी प्लस एफ प्लस जी, येलो प्लस ग्रीन प्लस रेड प्लस पर्पल, पर्पल है ना ये, पर्पल या वायलेट या क्या है ये, पिंक लेवेंडर क्या है यार, हाँ वो जो भी है एफ, ये वाला, ठीक है। ए प्लस बी प्लस एफ प्लस जी, दैट इज नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए विच इज 19, ठीक है। फिर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी, एन बी, एन बी क्या हो जाएगा बताओ, बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी, बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी कितना होता है, 15। उसके बाद नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सी क्या हो जाएगा, दैट इज एफ प्लस जी प्लस डी प्लस ई, कितना है, 17, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी कोई बता सकता है क्या होगा, मन में बोलो, ए इंटरसेक्शन बी, ए इंटरसेक्शन बी मतलब ए और बी में कॉमन, दैट इज बी प्लस जी, तो बी प्लस जी क्या है, बी प्लस जी है 11, ठीक है। फिर है नंबर ऑफ बी इंटरसेक्शन सी, बी इंटरसेक्शन सी, तो बी इंटरसेक्शन सी, बी और सी में क्या कॉमन है, जी प्लस डी, जी प्लस डी, जी प्लस डी कितना है, बी इंटरसेक्शन सी जी प्लस डी है 6, कूल। लेट्स टेक इट टू द, आई वोंट बी एबल टू मैन, या थोड़ा नीचे बस काम चला लेते हैं इससे, बी इंटरसेक्शन सी मिल गया। अब नंबर ऑफ सी इंटरसेक्शन ए, नंबर ऑफ सी इंटरसेक्शन ए, सी और ए में क्या कॉमन है, सी और ए में कॉमन है एफ प्लस जी, एफ प्लस जी कितना है, 7, एफ प्लस जी, एफ प्लस जी इज इक्वल टू 7, ओके एफ प्लस जी मिल गया। फिर क्या है, नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ओके सो नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ओके नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी है जी, ओके जी कितना है, तो जी है, जी है 5, ओके 5, ओके। और क्या है, यूनिवर्सल, नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट कितना है, नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट है 50, चलो मैं इसको यहाँ पे ले लेता हूँ, नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट मतलब, ओके यूनिवर्सल सेट मतलब, अच्छा चलो H ही लिख लेते हैं, H इज इक्वल टू 50, मैं सोच रहा था सबका सम लिख देता हूँ फिर समझ में आएगा क्या होता है। एनीवेज,
तो अब मुझे पता है जी की वैल्यू, ठीक है, जी की वैल्यूज मैं क्या करूंगा पता है, अभी मैं क्वेश्चन नहीं देख रहा हूं कि मुझे क्या ढूंढना है, मैं ये देख रहा हूं मुझे ए बी सी डी ई एफ जी एच ये सब की वैल्यू चाहिए, और फिर मैं क्वेश्चन देख के उसमें सब्स्टिट्यूट करके मैं लिख दूंगा, ठीक है। सबसे पहले यही करना, यही टेक्निक है, इसको याद रखना। ऐसे तुम्हें 5 या 6 मार्क का क्वेश्चन आ सकता है, ये पहली यूनिट टेस्ट में आने वाला है, ठीक है, तो इसको ध्यान से देखो। चलो अभी सबसे पहले जी पता है तो एफ प्लस जी हम लोग निकाल सकते हैं, चलो यहाँ पे ये कॉर्नर में हम लोग सब वर्किंग कर लेते हैं, या फिर यहाँ पे कर लेते हैं, या इसको थोड़ा ना जूम आउट कर देते हैं, एक काम करते हैं, जूम आउट जूम आउट जूम आउट, ये कहाँ चला गया, जूम आउट किया तो पूरा ऊपर चला गया यार, ठीक है ठीक है ठीक हो जाएगा, इतना बहुत है, दिख रहा है तुम लोग को सब, सब दिख रहा है, ठीक है। नाउ लेट्स फाइंड, ओके, सो वी हैव गॉट जी विल फाइंड एफ, सी एफ प्लस जी इज इक्वल टू 7, सो एफ प्लस 5 इज इक्वल टू 7, देयरफॉर एफ इज इक्वल टू, सी मैं सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूँ जी इज इक्वल टू 5, ठीक है, ये एक मिल चुका है, तो एफ कितना हो जाएगा, 7 माइनस 5 दैट इज 2, सो एफ इज इक्वल टू 2, एफ इज इक्वल टू 2, एफ मिल गया। अब क्या ढूंढना है हमें, हाँ बी प्लस जी है हमारे पास, बी प्लस जी है, जी प्लस डी भी तो है, बट डू वी नो जी, हाँ जी तो पता है, जी प्लस डी कितना है 6, और जी कितना है 5, 5 प्लस डी कितना है 6, तो डी हो जाएगा 6 माइनस 5 विच इज 1, डी भी मिल गया, डी 1। अच्छा और क्या पता है हमें, बी प्लस जी इज इक्वल टू 11, तो बी कितना है, बी नहीं पता है, बी प्लस 11 सॉरी बी प्लस 5 इज इक्वल टू 11, सो बी इज इक्वल टू 11 माइनस 5 विच इज 6, सो बी इज इक्वल टू 6, ठीक है, जी 5 एफ 2 डी 1 बी 6, जी एफ बी डी मिल चुका है, ओके, तो ये वाला सॉल्व हो गया, ये वाला सॉल्व हो गया, ये वाला सॉल्व हो गया, ये वाला, ओके, जी तो पता ही था पहले से, ओके। व्हाट अबाउट एफ जी डी प्लस ई, क्योंकि हमें एफ जी और डी तीनों पता है, तो हम लोग ये वाला सॉल्व कर सकते हैं, लेट्स सॉल्व इट हियर, एफ प्लस जी प्लस डी प्लस ई इज इक्वल टू 17, एफ कितना है 2 प्लस 5 प्लस 1 प्लस ई इज इक्वल टू 17, तो ई कितना हो जाएगा 2 प्लस 5 7 प्लस 1 8, एंड हियर आई विल गेट 17 माइनस 8 विच इज 9, ठीक है, तो ये ई मिल गया हमें, ई इज इक्वल टू 9, ये सारा मैं लिस्ट करते जाऊंगा, ठीक है, देखो कितना इजीली ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा फिर, ठीक है, ई 9 हो गया। अब ये वाला हम लोग कर सकते हैं बी सी जी डी, क्योंकि मेरे पास बी है जी है डी है तो सी मिल जाएगा, सो बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी, बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी कितना है 15, बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी 15 है, बी कितना है, सो बी है 6 प्लस सी नहीं पता है, जी 5 है, और डी कितना है, डी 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 1 इज इक्वल टू 15, सो सी इज इक्वल टू 6 प्लस 5 11, 11 प्लस 1 12, 15 माइनस 12 विच इज 3, सी इज इक्वल टू 3 मिल गया, ठीक है। अब ए प्लस बी प्लस एफ प्लस जी, ए प्लस बी प्लस एफ प्लस जी ये कितना है 19, ए नहीं पता है, बी कितना है 6 एफ 2 जी 5 इज इक्वल टू 19, सो ए इज इक्वल टू 19 माइनस 6 प्लस 2 8, 6 प्लस 2 8, 8 प्लस 5 13, सो ए इज इक्वल टू 6, ए इज इक्वल टू 6। अच्छा अब बहुत बहुत बड़ा एक चीज बाकी रह गया, दैट इज एच, एच का क्या करें, ठीक है, सो एच क्या है, देखो एच इन सब का सम है, प्लस ऐसे भी कुछ एलिमेंट्स है जो बाहर है, तो यूनिवर्सल सेट क्या है, ये हम लोग ढूंढ सकते हैं, यूनिवर्सल सेट ही तो एस है भाई, एस सॉरी एच है, तो ओके तो चलो फिर सबको ऐड करते हैं, देखते हैं क्या आता है, सो ए प्लस बी प्लस सी
प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी। ए बी सी डी ई ए बी सी डी ई एफ जी राइट डी ई एफ जी इज इक्वल टू। अच्छा ए कितना है, ए है 6, बी है 6, सी है 3, डी है 1, ई है 9, ई 9 आया था यस, एफ है 2 और तुम्हारा जी है 5। ऐड करते जाओ, 6 प्लस 6 12 प्लस 3 15 16, 16 प्लस 9 इज 25 प्लस 2 27 प्लस 5 32। ओके तो ऐसे भी कुछ एलिमेंट्स है जो किसी भी सेट में नहीं, ठीक है। एक्चुअली यूनिवर्सल सेट 50 है, पूरा 50 है, तो ये जो ये सबका कॉम्प्लीमेंट होगा जो बाहर के एलिमेंट्स हैं यहाँ पे वो कितने होंगे, तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, वो 18 एलिमेंट्स हैं जो किसी में नहीं है, सबके बाहर हैं, ठीक है। सो वी कैन, अगर इसको यूनिवर्सल सेट को एच लिया है तो इसको हम लोग आई ले सकते हैं, एच आई, आई इज इक्वल टू 32 हो जाएगा। 32 कैसे समझा ना, नहीं 32 नहीं सॉरी 18 हो जाएगा, आई एम सॉरी, आई एम सॉरी, ठीक है। 18 कैसे, 18 इसलिए बिकॉज ये सारे एलिमेंट्स बाहर है, बाहर के स्पेस में, प्लस अंदर के स्पेस में 32 है। सो 32 प्लस 18 टोटल करोगे तो तुम्हें एच आएगा, जो बाहर लिखा जाना चाहिए, एक्चुअली एच बाहर लिखा जाना चाहिए, तो टोटल 15, ठीक है। तो अब ये क्लियर हो चुका है कि कितने एलिमेंट कौन से स्पेस में है, ठीक है। अब क्या ढूंढना है वो देखो, बिकॉज अदरवाइज यू वॉन्ट अंडरस्टैंड द पॉइंट ऑफ डूइंग ऑल दिस। क्या ढूंढना है, हमें ढूंढना है, मैं तुम्हें एक करके दिखाता हूँ, बाकी सारे तुम ट्राई करो यार, आई एम टेलिंग यू इट इज गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम एंड फिर तुम बोर हो जाओगे। सो नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट। ओके सो नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन ए एंड बी कॉम्प्लीमेंट, इसका कोई इजी वे होना चाहिए या तो कोई फॉर्मूला हमें देखना है। लेट्स सी कौन सा फॉर्मूला इसमें यूज होता है, ठीक है। सो इसको अगर हम विजुअलाइज करें तो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट। देखो बी कॉम्प्लीमेंट वो हिस्सा है जो बी में है ही नहीं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। मतलब येल्लो प्लस वायलेट और येल्लो प्लस पर्पल जो भी बोलना चाहो, ठीक है। और सी कॉम्प्लीमेंट मतलब जो सी में है ही नहीं, मतलब पर्पल को भी हटा दो तो कौन सा हिस्सा बचा। सो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट इज नथिंग बट द येल्लो पार्ट, दैट इज दे आर टॉकिंग अबाउट द येल्लो पार्ट विच इज स्मॉल ए। सो इसका जो आंसर है स्मॉल ए होगा, स्मॉल ए क्या है 6, तो इसका आंसर 6 होना चाहिए। बिकॉज इफ यू विजुअलाइज ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट, तो पहले तो तुम ए को विजुअलाइज करो, तो ए क्या है, ए इज येल्लो प्लस ग्रीन प्लस रेड प्लस पर्पल, ठीक है। फिर उसके साथ बी कॉम्प्लीमेंट को इंक्लूड कर दो, मतलब इंटरसेक्शन ले लो। बी कॉम्प्लीमेंट क्या है, एवरीथिंग एक्सेप्ट बी, तो वो हो गया, तो ग्रीन और रेड पार्ट हट जाएगा, तो वो हो गया येल्लो प्लस पर्पल। उसके साथ सी इंटरसेक्शन को कॉम्प्लीमेंट कर दो, मतलब पर्पल भी हट जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ येल्लो पार्ट। येल्लो पार्ट ए है, सेक्शन ए का वैल्यू में पता है 6, तो वो हो गया 6। तो वैसे ही तुम ये सारे दूसरे पार्ट निकाल सकते हो एंड देन यू कैन कंपेयर योर आंसर। सो यू कैन डू वन थिंग, यू कैन सॉल्व दिस राइट नाउ, क्योंकि अभी कुछ ज्यादा बचा नहीं है सॉल्व करने के लिए, तुम्हें सिर्फ विजुअलाइज करना है और आंसर निकालना है। इट विल टेक मैक्सिमम 2 मिनट्स, 5 मिनट्स, ओके। सो पॉज द वीडियो फॉर 5 मिनट्स, कीप दिस क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू एंड सॉल्व इट एंड देन चेक योर आंसर। ओके डन, आई एम श्योर दैट यू हैव डन इट। लेट्स चेक द आंसर। सो दे हैव मेड अ वेन डायग्राम एंड सॉल्व इट, करेक्ट। फर्स्ट का आंसर 6 है, जो लोग ने काफी कॉम्प्लिकेट करके निकाला है, बट अगर विजुअलाइजेशन से करोगे कलर से तो बहुत इजीली निकलता है। अभी कलर का ऑप्शन तुम्हारे पास नहीं है,
बट मैंने तुम्हें बताया विजुअलाइज कैसे करना है, कैलकुलेट कैसे करना है, हर एक सेक्शन को कैसे नाम देना है, और इजिली कैलकुलेट हो जाता है. दे हैव नॉट यूज दैट मेथड बट स्टिल दे हैव गॉट द सेम आंसर. सो हमारा मेथड इजी है. चेक ऑल द आंसर 1 2 3 4 5 6 7 8. सारे आंसर्स चेक किए, ठीक है, करेक्ट है, कुछ गलती है प्लीज देख लो, सुधार लो. लेट्स गो अहेड. ओके, नेक्स्ट इज अ वर्ड प्रॉब्लम इन फ्रंट ऑफ यू. क्या है ये वर्ड प्रॉब्लम, देखो. आउट ऑफ 20 मेंबर्स इन अ फैमिली, 11 लाइक टू टेक टी. अच्छा, पूरे फैमिली में 20 मेंबर्स हैं, तो मतलब नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट कितना है, 20. 11 लाइक्स टू टेक टी, तो नंबर ऑफ पीपल हु लाइक्स टी इज इक्वल टू 11. एंड 11 लाइक, सॉरी, 14 लाइक कॉफी, नंबर ऑफ पीपल हु लाइक कॉफी इज 14. अज्यूम दैट ईच वन लाइक्स एटलीस्ट वन ऑफ द टू ड्रिंक्स. अच्छा, मतलब किसी ना किसी को कोई ना कोई ड्रिंक तो पसंद है ही, ठीक है. ऐसा नहीं है कि जिसको टी और कॉफी कुछ भी नहीं अच्छा लगता. मतलब कुछ लोग टी पीने वाले हैं, कुछ लोग कॉफी पीने वाले हैं, ऐसे कोई भी लोग नहीं है जो कुछ नहीं पीते हैं, बट ऐसे कुछ लोग हैं जो दोनों पीते हैं. हाउ मेनी लाइक बोथ टी एंड कॉफी, इसका मतलब तुम्हें क्या ढूंढना है. हाउ मेनी लाइक बोथ टी एंड कॉफी, मतलब क्या ढूंढना है तुम्हें, नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी. बोथ मतलब दोनों होना चाहिए, टी एंड कॉफी, एंड मतलब इंटरसेक्शन, ठीक है. ओनली टी एंड नॉट कॉफी, ओनली टी एंड नॉट कॉफी मतलब नंबर ऑफ टी माइनस सी, एंड ओनली कॉफी एंड नॉट सी नॉट टी मतलब नंबर ऑफ सी माइनस टी, ठीक है. फॉर्मूला लगा के हम लोग कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं. अच्छा, अब यहाँ पे ये जो यूनिवर्सल सेट है वो क्या होगा. हियर द यूनिवर्सल सेट विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ पीपल हु लाइक टी और कॉफी विच इज इक्वल टू 20. ऐसे कोई लोग नहीं है जो कुछ नहीं पीते ना, तो नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट तो वही हो जाएगा. और नंबर ऑफ टी यूनियन सी होता क्या है, नंबर ऑफ टी प्लस नंबर ऑफ सी माइनस नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी, यही तो फॉर्मूला बोलता है. सो 20 इज इक्वल टू 11 प्लस 14 माइनस नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी. तो नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी इधर आ जाएगा, 11 प्लस 14 हो जाएगा 25 माइनस 20 दैट इज 5. मतलब पांच लोग ऐसे हैं जिसको टी और कॉफी दोनों पसंद है. एंड ओनली टी नॉट कॉफी, ओनली टी नॉट कॉफी का मतलब क्या है, नंबर ऑफ टी माइनस सी, नंबर ऑफ टी माइनस सी क्या हो जाएगा. सो दैट विल बी नंबर ऑफ पीपल ड्रिंकिंग टी माइनस माइनस नंबर ऑफ पीपल ड्रिंकिंग टी माइनस. इसमें से ना मुझे टी और कॉफ़ी में जो कॉमन है उसको भी हटाना पड़ेगा, बिकॉज मुझे सिर्फ टी पीने वाले चाहिए. तो मैं क्या हटाऊंगा, नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी, कॉमन वाले हट जाएंगे. सो नंबर ऑफ टी कितना है, 11. टी इंटरसेक्शन सी कितना है, 5. तो ये आया 6. मतलब सिर्फ चाय पीने वाले, ओनली टी एंड नॉट कॉफ़ी वाले 6 है, ठीक है. तो मुझे चाहिए कि जो लास्ट वाला है वो तुम ट्राई करोगे अभी, सी माइनस टी, सी माइनस टी. ये ओरली भी ट्राई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है. लास्ट वाला ओरली ट्राई करोगे तो नंबर ऑफ सी माइनस नंबर ऑफ टी इंटरसेक्शन सी होना चाहिए, मतलब 14 माइनस 5 मतलब 9 आना चाहिए लास्ट वाले का आंसर, करेक्ट. देखो चेक करते हैं, बिल्कुल सही है, सारे आंसर करेक्ट है. तो ये वर्ड प्रॉब्लम हमने सॉल्व किया, टी इंटरसेक्शन सी 5 है, ये 6 है. ये देखो ये लोग ने कैसे लिखा है, टी इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट, तुम टी माइनस सी भी लिख सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेम चीज है. तुम्हारे आंसर करेक्ट है सारे. लेट्स गो अहेड, नेक्स्ट क्वेश्चन. देयर आर 20 स्टूडेंट्स इन अ केमिस्ट्री क्लास एंड 30 स्टूडेंट्स इन अ फिजिक्स क्लास. नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन केमिस्ट्री क्लास 20, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन फिजिक्स क्लास 30. फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स विच आर ईदर इन फिजिक्स क्लास और केमिस्ट्री क्लास इन द फॉलोइंग केसेस. अच्छा, द क्लासेस मीट एट द सेम आवर. द क्लासेस मीट एट द सेम आवर का मतलब क्या है, मतलब दोनों क्लास एक ही टाइम पे कंडक्ट हो रही है, तो एक बच्चा दो जगह तो हो ही नहीं सकता, एक बच्चा दो जगह तो हो नहीं सकता. ओके, एक जगह, एक बच्चा अगर दो जगह नहीं हो सकता
तो नंबर ऑफ फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स विच आर इन ईदर इन फिजिक्स और इन केमिस्ट्री, मतलब नंबर ऑफ सी यूनियन पी ढूंढने बोल रहा है। तो फर्स्ट केस में अगर क्लास एक ही टाइम पे हो रही है तो जितने बच्चे केमिस्ट्री में वो केमिस्ट्री में ही रहेंगे, जितने बच्चे फिजिक्स में वो फिजिक्स में ही रहेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ सी प्लस नंबर ऑफ पी, दैट इज 20 प्लस 30 विच इज 50। अच्छा सेकेंड केस क्या बोल रहे हैं लोग, द टू क्लासेस मीट एट डिफरेंट आवर्स एंड 10 स्टूडेंट्स आर रोल्ड इन बोथ द सब्जेक्ट्स। अच्छा इसका मतलब है कि नंबर ऑफ सी इंटरसेक्शन पी, कुछ बच्चे केमिस्ट्री में कुछ फिजिक्स में, और वो कैसे कितने बच्चे हैं, 10, दोनों कॉमन है, मतलब 10 बच्चों ने फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों लिया हुआ है और दोनों के क्लास अलग अलग टाइम पे होता है। तो इस केस में एन मतलब इस केस में एन सी यूनियन पी कितना होगा, तो एन सी यूनियन पी होगा एन सी प्लस एन पी माइनस एन सी इंटरसेक्शन पी, करेक्ट। एन सी है 20 प्लस 30 माइनस 10, दैट इज 50 माइनस 10 विच इज 40, ठीक है। एन सी यूनियन पी विल बी 40। लेट्स सी 50 एंड 40, दीज आर आवर आंसर्स। ओके तो पहला है 50, दूसरा है 40, बिल्कुल सही है, ठीक है। तरीका भी अपना करेक्ट था, बिल्कुल सही। तो ये वर्ड प्रॉब्लम है, ऐसे ही वर्ड प्रॉब्लम तुम्हें बेसिकली ये लास्ट एक्सरसाइज में दिखेंगे ज्यादा से ज्यादा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन फ्रंट ऑफ यू, काफी क्वेश्चन है, लेट्स सी हम लोग कितना कर पाते हैं। मैं सारे सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ बिकॉज मुझे लग रहा है कि लास्ट क्लास में, क्योंकि मैंने तुम्हारे ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन छोड़े थे और वो ट्रिकी भी थे प्रूव करने वाले, इसलिए किसी का होमवर्क आया नहीं है अभी तक मेरे पास, बट ये मैं तुम्हें करके दिखा रहा हूँ। इन अ सर्वे ऑफ 400 स्टूडेंट्स इन अ स्कूल, 100 वर लिस्टेड एज ड्रिंकिंग एप्पल जूस, ओके। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स स्कूल में कितने हैं, 400 एन यू, 100 वर लिस्टेड एज ड्रिंकिंग एप्पल जूस एन ए, 150 एज ड्रिंकिंग ऑरेंज जूस एन ओ, एंड 75 वर लिस्टेड एज बोथ ड्रिंकिंग एप्पल एज वेल एज ऑरेंज, ओके एप्पल एज वेल एज ऑरेंज, सो ए इंटरसेक्शन ओ 75। फाइंड हाउ मेनी स्टूडेंट्स वर ड्रिंकिंग नीदर एप्पल जूस नॉर ऑरेंज जूस, मतलब ऐसे भी कुछ बच्चे हैं जो कुछ नहीं पी रहे, ओके नीदर एप्पल नॉर ऑरेंज, मतलब क्या है कि वी हैव टू फाइंड नंबर ऑफ ए यूनियन ओ कॉम्प्लीमेंट्री, ये हमें ढूंढना है, क्योंकि ए यूनियन ओ मतलब या तो ऑरेंज भी पीता है या तो एप्पल जूस भी पीता है, और उसका कॉम्प्लीमेंट मतलब दोनों में से कुछ नहीं पीता, ठीक है। तो उससे उसके लिए पहले हमें ढूंढना पड़ेगा नंबर ऑफ ए यूनियन ओ विच इज नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ ओ माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन ओ। तो ये हो गया 100 प्लस 150 माइनस 75, दैट इज 250 माइनस 75, सो 250 माइनस 50 इज 200, 175 हो जाएगा ये, ठीक है। अब नंबर ऑफ ए यूनियन ओ कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू नंबर ऑफ यू माइनस नंबर ऑफ ए यूनियन ओ, नंबर ऑफ यू कितना है, 400 माइनस 175, 400 माइनस 175 इज 225, 225, ओके 225, लेट्स सी 225 इज द करेक्ट आंसर और नॉट, 225 बिल्कुल सही, 225। सो आई होप यू अंडरस्टूड द मेथड, कैसे किया है मैंने, वर्ड प्रॉब्लम से ही ऐसे ही सॉल्व होता है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मार्केट रिसर्च ग्रुप कंडक्टेड अ सर्वे ऑफ 1000 कंज्यूमर्स एंड रिपोर्टेड दैट 720 कंज्यूमर्स लाइक प्रोडक्ट ए एंड 450 लाइक प्रोडक्ट बी, सो ओके एन यूनियन हो जाएगा 1000, एन ए हो जाएगा 720, एन बी हो जाएगा 450। व्हाट इज द लीस्ट नंबर दैट मस्ट हैव लाइक्ड बोथ द प्रोडक्ट्स, व्हाट इज द लीस्ट नंबर दैट मस्ट हैव लाइक्ड बोथ प्रोडक्ट्स।
अब देखो, बोथ प्रोडक्ट्स का मतलब क्या है कि वो ए इंटरसेक्शन बी की बात कर रहे हैं, बट लीस्ट नंबर से क्या उनका मीनिंग है? लीस्ट नंबर से क्या मीनिंग है? चलो आओ देखते हैं इसको कैसे करना है। नंबर ऑफ यूनियन, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन यूनिवर्सल सेट, यूनियन नहीं यूनिवर्सल सेट, 1000, एंड नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट ए 720, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट बी 450। व्हाट इज द लीस्ट नंबर दैट मस्ट हैव लाइक बोथ द प्रोडक्ट्स? अच्छा, अब ऐसे कितने लोग हैं जिसको ए या बी कुछ ना कुछ तो पसंद आया ही है? तो हमें ये पता लगाना पड़ेगा पहले। ए यूनियन बी विच इज इक्वल टू नंबर ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। एक्चुअली ए इंटरसेक्शन बी नहीं है हमारे पास, तो हमें कैसे मिलेगा ये? कुछ लोग ऐसे भी होंगे ना इसमें जिसको कुछ भी नहीं पसंद आया। आई डोंट हैव एनी क्लू, आई डोंट नो द आंसर, मुझे नहीं पता। ए इंटरसेक्शन बी मतलब जिसको दोनों प्रोडक्ट पसंद है, एंड व्हाट इज द लीस्ट नंबर ऑफ दैट थिंग? ओके, आई गिव अप, लेट्स सी क्या आंसर है। ओके, यूनियन को वो लोग ने 1000 लिया है, ए को 720 लिया है, बी को 450, और यही फॉर्मूला डाला है, एंड दे गॉट ए यूनियन बी इज 1170 माइनस ए इंटरसेक्शन बी। ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू मिल गई। अच्छा, ए इंटरसेक्शन बी इज द लीस्ट व्हेन ए यूनियन बी इज मैक्सिमम, एंड ए यूनियन बी इज अ सबसेट ऑफ यूनिवर्सल सेट। मतलब ए नंबर ऑफ ए यूनियन बी शुड बी स्मॉलर देन इक्वल टू 1000। तो मतलब नंबर ऑफ ए यूनियन बी जब 1000 होगा तो वो मैक्सिमम होगा। तो मैक्सिमम होगा जब 1000 होगा, तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू मिनिमम होगी, राइट? सो ए इंटरसेक्शन बी लीस्ट कब होगा? जब ए यूनियन बी की वैल्यू 1000 होगी और उसकी वैल्यू होगी 170। किसकी? ए इंटरसेक्शन बी की। सो लीस्ट नंबर ऑफ कंज्यूमर हु लाइक बोथ द प्रोडक्ट्स इज 170। वेरी क्लेवर एक्चुअली। तो हम लोग आधे में आके अटक गए हैं। सो नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू 450 प्लस 720 माइनस नंबर ऑफ ए यूनियन बी, और वो लोग ने लिखा है नंबर ऑफ ए यूनियन बी शुड बी स्मॉलर देन इक्वल टू नंबर ऑफ यूनिवर्सल सेट, दैट इज नंबर ऑफ ए यूनियन बी शुड बी स्मॉलर देन इक्वल टू 1000, राइट? अब जब इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी तभी तो ए इंटरसेक्शन बी लीस्ट होगा। सो ये हो जाएगा 1170 माइनस, इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है 1000, क्योंकि ये 1000 या 1000 से छोटा है, तो 1000 अगर ले लेंगे इसकी वैल्यू तो ये हो जाएगा 170, विच इज द लीस्ट लीस्ट वैल्यू ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, दैट इज पीपल लाइकिंग बोथ द प्रोडक्ट। बहुत क्लेवर वे में किया है, अच्छे से समझाया भी है आंसर में, राइट? आउट ऑफ 500 कार ओनर्स इन्वेस्टिगेटेड, 400 ओन्ड कार ए एंड 200 ओन्ड कार बी एंड 50 ओन्ड बोथ कार्स ए एंड बी, इज द डेटा करेक्ट? अच्छा, मतलब ऐसे कुछ कोई भी लोग नहीं है जिसके पास कार नहीं है। कार तो सबके पास है, कार सबके पास इसलिए बिकॉज कार ओनर्स को ही इन्वेस्टिगेट किया है, ठीक है? तो 400 के पास कार ए है और 200 के पास कार बी है और 50 के पास दोनों है, तो 400 प्लस 200 दैट इज एन ए प्लस एन बी 600 माइनस एन ए इंटरसेक्शन बी मतलब 50। तो 600 माइनस 50 कितना होता है? 550 होता है, दैट इज ए यूनियन बी। तो 550 डज नॉट इज नॉट इक्वल टू 500। मतलब ऐसे कुछ लोग जिसके पास कार ए या फिर कार बी, कार ओनर है ही वो, उतने 550 लोग है, 500 नहीं है।
तो ये डेटा करेक्ट नहीं है, इनकरेक्ट डेटा है। देखो दिस इज अ कॉन्ट्राडिक्शन, हेंस द गिवन डेटा इज इनकरेक्ट। तुम्हें जो नंबर ऑफ ए यूनियन बी आ रहा है वो यूनिवर्सल सेट से भी बड़ा आ रहा है, 550, राइट? तो ये इनकरेक्ट डेटा है, ओरली कर दिया हमने। देर आर 200 इंडिविजुअल्स विद अ स्किन डिसऑर्डर, 120 हैड बीन एक्सपोज टू केमिकल C1, 52 टू केमिकल C2 एंड 32 बोथ केमिकल C1 एंड C2। मतलब 200 इंडिविजुअल पे केमिकल टेस्ट किया गया स्किन डिसऑर्डर के लिए। केमिकल टेस्ट मतलब ड्रग टेस्ट, मतलब मेडिसिन टेस्ट, ठीक है? फाइंड द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स एक्सपोज टू केमिकल C1 बट नॉट केमिकल C2। मतलब तुम्हें ढूंढना है नंबर ऑफ C1 माइनस C2, फिर नंबर ऑफ C2 माइनस C1। ये तुम्हें फॉर्मूला के साथ करना पड़ेगा, जो फॉर्मूला हमने ऑलरेडी डिस्कस किए है। केमिकल C1 और केमिकल C2, दैट इज केमिकल C1 यूनियन C2, तुम्हें ये तीनों चीज ढूंढनी है, ठीक है? अभी कैसे ढूंढेंगे इसको, देखो। अब देखो C1 माइनस C2 का क्या फॉर्मूला है। कुछ लोग हैं 200 इंडिविजुअल्स, उनको स्किन डिसऑर्डर है, किसी ना किसी को, मतलब सबको ही किसी ना किसी केमिकल से तो एक्सपोज किया ही है। 120 को C1 से, 50 को C2 से और 30 को दोनों से। हमें क्या ढूंढना है कि सिर्फ C1 को कितने से कितने लोगों को एक्सपोज किया है, सिर्फ C1 केमिकल से कितने लोगों को एक्सपोज किया है। सो हाउ विल फाइंड दैट? सो दैट इज नंबर ऑफ पीपल हु आर एक्सपोज विद केमिकल C1 माइनस नंबर ऑफ पीपल हु आर एक्सपोज विद केमिकल C1 एंड केमिकल C2। C1 एंड C2 वाला कितना है, दोनों से कितने लोगों को एक्सपोज किया है, 30, और C1 से कितने को एक्सपोज किया है, 120। सो 120 माइनस 30, मतलब ये इसका आंसर डायरेक्टली आना चाहिए 90। चलो चेक करते हैं आंसर, फिर बाकी के दो तुम लोग ट्राई कर सकते हैं। तो पहला आंसर 90 आया, वेन डायग्राम उन्होंने ड्रॉ किया है, बिना ड्रॉ किए हमको भी एक्सपीरियंस हो गया कि इसको कैसे करना है, ठीक है? विजुअलाइजेशन से ही हम कर सकते हैं। तो सेकेंड और थर्ड वाला प्लीज तुम लोग ट्राई करो, प्लीज ट्राई करो, अब भी पॉज करके ट्राई करो, ट्राई करना बहुत जरूरी है। इसकी वजह से प्लीज ये मत बोलो कि सर तो बहुत हमको ट्राई करने के लिए देता है। अरे तुम्हें ही करना है यार, मैं थोड़ी सारे सॉल्व कर करके दूंगा तुम्हें, तुम बोर होके मर जाओगे तुम्हें अगर चैलेंज नहीं दिया तो। पॉज करो वीडियो और ट्राई करो प्लीज। चेक करते हैं, फर्स्ट का आंसर तो आ गया था, सेकेंड का देखो 20, थर्ड का देखो 140, करेक्ट? ओके, अब आया है मैमथ क्वेश्चन, बट ये हमने पहले किया हुआ है वैसा क्वेश्चन। इन अ सर्वे 25 स्टूडेंट्स, इट वाज फाउंड दैट 15 हैड टेकन मैथमेटिक्स, 12 हैड टेकन फिजिक्स एंड 11 हैड टेकन केमिस्ट्री, 5 हैड टेकन मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री, 9 हैड टेकन मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स, 4 हैड टेकन फिजिक्स एंड केमिस्ट्री एंड 3 हैड टेकन ऑल द 3 सब्जेक्ट्स। मतलब ये कैसा क्वेश्चन है पता है? ये क्वेश्चन मैं तुम्हें बताता हूँ, ये है तुम्हारे कलरफुल रेक्टेंगल जैसा क्वेश्चन है, एग्जैक्टली कलरफुल रेक्टेंगल ये वाला, ठीक है? इसको सिलेक्ट करके हम लोग ले जाते अपने साथ, सिलेक्ट हो गया, ठीक है? कंट्रोल सी, चलो भाई नीचे आ जा मेरे साथ, अब आगे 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 लिफ्ट में तेरे को नीचे लेके आया मैं, और यहाँ पे कंट्रोल वी, यस। तो ये सेम जो हमने टेक्निक यूज की थी, यही टेक्निक हमें यहाँ पे यूज करनी है, ठीक है? इसमें सेट ए हम लोग कुछ कुछ चीजें इरेज भी कर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। लेट्स यूज इरेजर, पहले हम लोग ये आई इरेज कर देते हैं। ऐसे कोई स्टूडेंट नहीं है, नन ऑफ द 3 सब्जेक्ट। अच्छा, ऐसे भी कुछ स्टूडेंट जिसने कुछ भी नहीं लिया, मतलब वो कॉलेज में क्यों जा रहा है भाई? आर्ट्स का स्टूडेंट लग रहा है, यहाँ पे क्या कर रहा है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में क्या कर रहा है भाई तू? चल निकल भाई, पहली फुर्सत में निकल यहाँ से। ओके चलो, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं PCM, PCM मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, एंड फिर हम लोग देख सकते हैं कि क्या है।
ये जो ओनली मैथमेटिक्स दिख रहा है ना वो होगा सेक्शन ई, ओनली केमिस्ट्री जो दिख रहा है वो होगा सेक्शन सी, और ओनली फिजिक्स जो दिख रहा है वो होगा सेक्शन ए। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री बट नॉट मैथमेटिक्स, मतलब फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों है बट मैथमेटिक्स नहीं है, वो होगा सेक्शन बी। और मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स बट नॉट केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स बट नॉट केमिस्ट्री, वो होगा सेक्शन बी, सॉरी सेक्शन एफ। और ओनली वन ऑफ द सब्जेक्ट्स, ओनली वन ऑफ द सब्जेक्ट्स, यार ये बहुत जबरदस्त होगा। ओनली वन ऑफ द सब्जेक्ट्स मतलब या तो ए या तो सी या तो ई, ए सी और ई, मतलब ए सी ए प्लस सी प्लस ई हुआ ना वो, मतलब कुछ लोगों ने ए कैंडिडेट्स ने फिजिक्स लिया है, सी कैंडिडेट्स ने केमिस्ट्री लिया और ई कैंडिडेट्स ने मैथ्स लिया है, तो ओनली वन ऑफ द सब्जेक्ट्स लिया है ए प्लस सी प्लस ई ने, और एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स, मतलब कुछ ना कुछ तो लिया ही है एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स। अच्छा तो ये यूनिवर्सल माइनस ए बी सी डी, यूनिवर्सल माइनस ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस, क्या यार ये होगा कैसा, एटलीस्ट वन इसमें से मिलेगा क्या? तो यूनिवर्सल में से सबको ही माइनस कर दोगे तो नन ऑफ द थ्री में आ जाएगा ये, नहीं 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 एटलीस्ट में नहीं आएगा ये, जो नन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट है उसमें यूनिवर्सल में से सबको माइनस कर देंगे, ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी, ये सबको माइनस कर दोगे यूनिवर्सल में से तो तुम्हें नन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट आएगा, बट एटलीस्ट वन में क्या आएगा, एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स। एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स, मुझे लगता है एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री में ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, ठीक है, एफ आएगा, डी आएगा, ई आएगा, जी नहीं आएगा, जी नहीं आएगा आई थिंक, मेरे ख्याल से नहीं, एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स मतलब एटलीस्ट वन, मतलब वन से ज्यादा भी हो सकता है। हाँ तो ये सब कुछ आएगा ना फिर इसमें, ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी, ये सब आएगा, क्यों, क्योंकि इसमें एक सब्जेक्ट वाला भी है, दो सब्जेक्ट वाले भी है और तीन सब्जेक्ट वाला भी है, एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट, यस। तो मुझे मतलब मुझे ये सारी चीजें ढूंढने हैं, ये तो पता चल गया, लेकिन हमें दिया क्या है, इन अ सर्वे ऑफ 25 स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले नंबर ऑफ यूनिवर्सल स्टूडेंट्स कितना है, मतलब एच कितना है 25, ठीक है, और क्या दिया है, 15 हैड टेकन मैथमेटिक्स, 15 हैड टेकन मैथमेटिक्स, एक मिनट थोड़ा जगह बनाते हैं यहाँ पे, मैं तुम्हें पूरा ना सिंप्लीफाई करके देता हूँ। अच्छा 15 हैड टेकन मैथमेटिक्स मतलब मैथमेटिक्स वाले कितने हैं, बी जी डी ई, बी प्लस जी प्लस डी प्लस ई कितने हैं 15, 12 हैड टेकन फिजिक्स, ए बी जी एफ, ए प्लस बी प्लस जी प्लस एफ 12, 11 हैड टेकन केमिस्ट्री, तो बी प्लस सी प्लस जी प्लस डी 11, और 5 हैड टेकन मैथमेटिक्स, 5 हैड टेकन मैथमेटिक्स का तो हो गया, 5 हैड टेकन मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री, आई एम सॉरी मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री, मतलब जी प्लस डी 5, 9 हैड टेकन मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स एफ प्लस जी कितना है 9, 4 हैड टेकन फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, 4 हैड टेकन फिजिक्स बी प्लस जी, बी प्लस जी 4, एंड 3 हैड टेकन ऑल द सब्जेक्ट्स जी 3, जी मिल गया, जी से बी मिल जाएगा, जी मिल गया एफ मिल जाएगा, जी मिल गया डी मिल जाएगा, बी एफ बी एफ और डी मिल गया, जी मिल गया तो हमें बी जी डी सी भी मिल जाएगा, ठीक है, ए भी मिल जाएगा और ई भी मिल जाएगा, तो सब कुछ मिल गया, तो ये सब यहाँ पे जो लिखा है वो सब निकाल सकते हैं आराम से यार।
नन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट भी निकाल सकते हैं, कोई टेंशन ही नहीं है इसमें, राइट। तो तुम ये आराम से सॉल्व करो वीडियो पॉज करके तुम्हारी स्पीड से। मैंने तुम्हारे लिए काम इतना आसान कर दिया है कि ऐसे क्वेश्चन तुम 6 मार्क के आते हैं, 5 मार्क के, जो भी, मतलब आई डोंट नो कि नया तुम्हारा स्कूल का पैटर्न क्या होगा, बट ये तुम्हारा मार्क्स तुम्हारी जेब में है आराम से, इसमें कोई टेंशन ही नहीं है तुम्हें। ये टेक्निक से तुम सॉल्व कर लोगे, ठीक है। बहुत ही इनफॉर्मल वे में मैंने बताया है, कोई भी फैंसी टेक्निक नहीं, कुछ नहीं, सीधा सोचना कैसा है, ठीक है, वही मैंने सिखाया है यहाँ पे तुमको, ये तुम्हारे अंदर होना चाहिए अभी। चलो लेट्स लेट्स चेक द आंसर, फर्स्ट वाला आंसर, ये देखो बहुत कॉम्प्लिकेटेड वे में किया है उन्होंने, अपना सही है तरीका, आई थिंक वो लोग ने अपने तरीके से भी बताया। यस, एलाइटर, एलाइटर मतलब टेक्निक, दूसरा टेक्निक, जे जो अपना तरीका है उससे भी किया है वो लोगों ने, देख लो आंसर चेक कर लो, चेक कर लो आंसर, करेक्ट। सो चैप्टर खत्म होता है इसी क्वेश्चन के साथ, आई होप कि तुम्हें ये वाला पार्ट अच्छा लगा, काफ़ी वर्ड प्रॉब्लम्स बहुत सारे हमने ट्राई किए, कुछ एक तो शायद नहीं आए, बाकी सब तो आए हैं, बाकी सब अच्छे थे, वर्ड प्रॉब्लम आंसर भी हमारे निकले हैं। यार प्लीज़ फिर से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, पहले वाले पार्ट का होमवर्क सबमिट करो यार, इट्स गेटिंग टू लेट नाउ, हमको रिलेशन फंक्शन स्टार्ट करना है और तुम्हारे जुलाई से पहले, स्कूल खुलने से पहले मुझे ट्रिग्नोमेट्री भी ख़त्म करना है। सोचो हमारा ट्रिग्नोमेट्री तक हो गया, मैथ्स में बहुत आगे पहुंच जाएंगे, फिजिक्स भी चालू करना है, फिजिक्स में भी मुझे आगे बढ़ना है। सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ़ यू के जल्द से जल्द अपना होमवर्क ख़त्म करो, सबमिट करो मेरे को, राइट, सो वी कैन मूव अहेड। सो आई एम गोइंग टू सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।